students, welcome back to my channel, and today we will study poem number 3 from class 11 textbook reader Hornbill. The name of the poem is The Voice of the Rain and it has been composed by the famous American poet Walt Whitman. Walt Whitman is the greatest democratic poet of America. He chooses common symbols from nature to convey earnest messages about patriotism and duty to the reason. तो इस पर्टिकुलर पोएम में भी अगर हम देखें तो देखेंगे कि बहुत ही सिंपल सिंबल्स लेके जैसे कि म्यूजिक है, रेन है, इनको लेते हुए पोइट ने एक अपील की है कि क्या कर्तव्य हमारे अपने देश के प्रति बनते हैं और कैसे हम अपने मदरलैंड के प्रति अपनी ड्यूटीज को फुलफिल कर सकते हैं. Before starting with the poem, let us discuss some difficult words which are there in the first few lines of the stanza. Eternal means endless, that has no end, अनंत काल तक चलने वाला. Impalpable is something that cannot be touched, जिसे छुआ ना जा सके. Vaguely means unclear, अस्पष्ट. Descent का मतलब होता है उतरना और come down. Drought is a state of famine or lack of water. सूखे की स्थिति को drought कहते हैं. Latent means hidden, जिसके बारे में किसी को पता ना हो. Unborn is dormant, जो पैदा ना हुआ हो या जिसके एग्जिस्टेंस से लोग अनअवेयर हो. Origin is the source, जहां से कोई चीज पैदा होती है. Issuing है emerging, जो दिखाई दे रहा है या बाहर प्रकट हो रहा है. Wandering means moving, यानी कि जर्नी करते हुए. So the poem is, and who art thou, said I to the soft falling shore, which strange to tell gave me an answer, as here translated. I am the poem of the earth, said the voice of the rain. So the poem starts with the conversation between the poet and the rain. The rain is gently falling and the poet asks her a question, who are you? तो धीमे धीमे गिरने वाली रेन से पोइट क्वेश्चन पूछता है कि तुम कौन हो. और एक बड़ी अजीब सी बात होती है that though the rain is not supposed to answer being an inanimate phenomena, but here the rain gives an answer. And her answer has been translated like this. She says, I am the poem of the earth. वो कहती है मैं पृथ्वी की कविता हूँ. As the poem is originated from the heart of a poet, similarly, the rain has been originated from the heart of the earth. Sometimes we are supposed to find out certain poetic devices out of some lines. तो यहाँ मैं आपको बताना चाहती हूँ कि ये जो लाइन है, strange to tell gave me an answer, यहाँ पर poetic device है personification. पर्सोनिफिकेशन पोइटिक डिवाइस वहां होती है जहां कोई इनएनिमेट चीज जो है वो लिविंग बीइंग की तरह बिहेव करती है. तो रेन इनएनिमेट है, उसके बावजूद भी वो एक लिविंग बीइंग की तरह आंसर कर रही है, तो यहाँ पर है पर्सोनिफिकेशन. सिमिलरली द नेक्स्ट लाइन, आई एम द पोएम ऑफ द अर्थ, यहाँ पर rain has been compared to poem, so it is here the poetic device metaphor has been used. So you have to remember that in these lines you will find two poetic devices. The first one is personification and then the second is metaphor. Eternal I rise impalpable out of the land and the bottomless sea, upward to heaven, whence vaguely formed altogether, changed and yet the same. I descend to leave the draughts, atomies, dust layers of the globe. So the rain further tells the poet कि ये प्रोसेस जो है वो एटर्नली चलते रहता है. मैं लैंड में से और बॉटमलेस सीज में से ऊपर की ओर राइज करती हूँ, जिसे हमने इस पूरे प्रोसेस को हमने अपने प्रीवियस क्लासेस में भी वाटर साइकिल के रूप में पढ़ा हुआ है कि पृथ्वी के अंदर और ओशंस में जो पानी रहता है वो सारा का सारा गर्मी की वजह से इवेपोरेट होके ऊपर की ओर जाता है. दिस प्रोसेस कैन नॉट बी वॉच्ड, इट कैन नॉट बी सीन. इसे कोई छू नहीं सकता है. जब ये ट्रांसफॉर्म होता है, इवेपोरेशन इसका होता है, तो इसे कोई छू नहीं सकता. और ये धीरे धीरे ऊपर की ओर, आकाश की ओर जाते रहता है, जहां पर जाके इट इज वेगली फॉर्म्ड. ये जो ड्रॉपलेट होते हैं ये कंडेंस होके क्लाउड में कन्वर्ट हो जाते हैं और इस तरीके से वो जो लिक्विडी वाटर था व्हेन इट वाज इन द ओशन और समवेयर इन अदर वाटर बॉडीज, ये पूरे तरीके से ऊपर जाके चेंज हो जाता है. लेकिन बेसिकली वी नो दैट दे आर सेम बिकॉज अल्टीमेटली दे आर द वाटर इटसेल्फ. I descend to leave the draughts atomies. इस पूरे प्रोसेस के कंप्लीशन के बाद ये जब बादल हैवी हो जाते हैं, so they begin to shower.
तो वो बरसने लगते हैं, पानी बरसने लगता है और जमीन पर आके इट एलिमिनेट्स द स्टेट ऑफ ड्राइनेस, वो जो सूखा था, शॉर्टेज ऑफ वाटर थी, उस सारी कमियों को ये पानी दूर करने लगता है। वो एटमीज, वो डस्ट जिसने पृथ्वी को गंदा कर रखा होता है, ये पानी जमीन पर बरस के उस सारी गंदगी को दूर करके अर्थ को ना केवल प्योरीफाई करता है बल्कि इसको ब्यूटिफाई भी करता है। नाउ टू टॉक ऑफ द पोएटिक डिवाइसेस, हियर the phrase the bottomless sea has been used and bottomless is something exaggerated। तो यहाँ bottomless जैसी कोई चीज तो होती नहीं है, ओशन के लिए bottomless वर्ड यूज किया है। तो यहाँ पर पोएटिक डिवाइस है हाइपरबोल, जहां पर किसी बात को बहुत बड़ा चढ़ा के बताया जाता है। सो द पोएटिक डिवाइस इज हाइपरबोल। This explanation can be reviewed under following points. The poet inquired the rain about its identity. Starting में poet पूछता है rain से कि तुम कौन हो. The rain answered that it is the poem of the earth. Rain answer करती है कि वो अर्थ की poem है. It rises invisibly from the land and the sea and then approaches towards heaven with the changed form. तो किसी की नजरों में आए बिना, किसी के द्वारा ऑब्जर्व किए जाए बिना, ये किसी को दिखती भी नहीं है और पृथ्वी से पानी उठता है और ऊपर की तरफ चलता है और ऊपर जाके कंप्लीटली अपने फॉर्म को चेंज कर लेता है। उसके बाद यही बादल जो हैं वो ट्रांसफॉर्म होके वाटर में कन्वर्ट हो जाते हैं और पृथ्वी की प्यास बुझाने के लिए पृथ्वी पर आ जाते हैं। Let's discuss some 1 marks questions. The first one is, what question does the poet ask from the rain? The poet asks from the rain, who are you? What does the rain answer? The rain answers that I am the poem of the earth. How does the rain transforms itself frequently? तो ये प्रोसेस के बेस पे आप लिख सकते हैं कि कैसे इनिशियली इट इज इन वाटर एंड देन इट इवेपोरेट्स, देन इट कंडेंसेस एंड कन्वर्ट्स इनटू क्लाउड्स। तो इस तरीके से ये कई सारे अपने फॉर्म्स को जो चेंज करती है। व्हाट हैपेंस अल्टीमेटली विद द रेन? व्हाट हैपेंस अल्टीमेटली? अल्टीमेटली द क्लाउड्स shows the rain on the earth और पानी में कन्वर्ट होके ये जो रेन है ये पृथ्वी पर उतरती है और पृथ्वी को वॉश कर देती है। And all that in them without me were seeds only, latent, unborn. तो the rain further says to the poet कि मेरे बिना जब तक पृथ्वी पर मैं आई नहीं थी उस समय तक बहुत सारे सीड्स थे जो छिपे हुए हिडन कंडीशन में अनबोर्न स्टेटस में पृथ्वी के अंदर पड़े हुए थे। यानी जब तक रेन नहीं होती है, ये हमें भी पता है कि जब तक रेन नहीं होती है बीज जो है वो जमीन में चाहे कितने भी दिनों के लिए क्यों ना रख दिए जाए वो बॉर्न नहीं हो सकते, वो ब्लॉसम नहीं हो सकते। और जब पृथ्वी पर बूंदें पड़ती हैं, जब रेन आती है तो इन सारे बीजों को एक नई एनर्जी मिलती है, एक नई लाइफ मिलती है और वो स्प्राउट करने लगते हैं और ब्लॉसम करने लगते हैं। एंड फॉरएवर बाय डे एंड नाइट आई गिव बैक लाइफ टू माय ओन ओरिजिन। और इस तरीके से रेन कहती है कि डे एंड नाइट मैं वापस आके अपने ओरिजिन को एक नई लाइफ देती रहती हूँ। मेरा ओरिजिन यानी कि अर्थ, जिस अर्थ से मैं पैदा हुई हूँ, अपने पूरे सर्कल को कंप्लीट करके मैं लौट के इसी अर्थ पे आती हूँ और इसे एक नया जीवन प्रदान करती हूँ। यहाँ पोइट जो है वो आपसे एक इनडायरेक्ट अपील कर रहा है कि एवरी पर्सन हु हैज बोर्न इन हिज मदरलैंड ही हैज सर्टेन ड्यूटीज टू फुलफिल। आप सबका कर्तव्य बनता है अपनी मातृभूमि के प्रति, वो जगह जहां आप पैदा हुए हैं। तो ये आपका कर्तव्य बनता है कि आप कहीं भी जाएं, कुछ भी करें, कुछ भी बने, लेकिन अल्टीमेटली यू शुड रिमेंबर दैट यू हैव अ डेट टू पे टुवर्ड्स योर मदरलैंड। आपके ऊपर कर्जा है अपनी मदरलैंड का जिसको आपको मल्टीप्लाई करके चुकाना है। यू हैव टू गिव एवरीथिंग टू योर मदरलैंड इन मल्टीप्लिकेशन वट एवर इट हैज गिवन टू यू एंड मेक प्योर एंड ब्यूटिफाई। वो कहती है रेन कि जब मैं पृथ्वी पर आती हूँ तो मैं इसे ना केवल प्योर करती हूँ बल्कि इसको ब्यूटिफाई भी करती हूँ। इसका मतलब है कि ना केवल वो उसकी कमियों को दूर करती है, उसकी अशुद्धियों को दूर करती है, बल्कि कुछ ऐसा करती है जिससे कि अर्थ जो है वो कई टाइम्स ज्यादा खूबसूरत हो जाती है। यहाँ पर फिर से पोइट हमसे अपील करता है कि हमारा कर्तव्य बनता है कि हम चाहे कोई भी करियर चुने, कोई भी एजुकेशन लें, कुछ भी करें अपनी लाइफ में, लेकिन हमें याद रखना है कि अल्टीमेटली वी आर आंसरेबल एंड रिस्पॉन्सिबल टू अवर मदरलैंड। हमें अपने कामों से, हमें अपने डीड्स और एक्शन
traditions say we have to eliminate all the shortcomings of our motherland. अगर उसमें कोई कमियां हैं तो हमें उन्हें दूर करना है और उसको स्ट्रेंथन करना है, उसको एम्पावर करना है, ताकि वो आगे से आगे बढ़ता जाए और किसी भी क्षेत्र में इसको शर्म या हार का मुंह ना देखना पड़े. Now, here are two lines which are extended version of the main poem. यहाँ poet अपना opinion देता है whatever has been said by the poem. The poet says, for song issuing from its birthplace after fulfillment, wandering, wrecked or unwrecked, duly with love returns. यहाँ poet कहता है कि जो rain है, it can be compared to a song. The rain is like a song that originates from its birthplace. बारिश जो है वो एक सॉन्ग की तरह होती है जो अपने बर्थ प्लेस से उत्पन्न होती है, जस्ट लाइक द हार्ट ऑफ द सिंगर, एंड ट्रेवल्स टू फुलफिल द अर्थ्स नीड्स एंड वंडर्स. चाहे रेन हो चाहे म्यूजिक हो, इसका अपना एक साइकिल होता है. दो इट ओरिजिनेट्स फ्रॉम द हार्ट ऑफ द ऑफ इट्स सोर्स. चाहे रेन पृथ्वी से पैदा होती है, म्यूजिक जो है वो सिंगर के दिल से पैदा होता है, लेकिन अपनी जर्नी कंप्लीट करने के बाद ये लौट के वहीं पर आते हैं. इट फाइनली कम्स बैक टू द प्लेस फ्रॉम वेयर इट, whether it is ruined or not, if it returns the or in original position with a lot of love to its birthplace. आप देखेंगे जैसे कोई सिंगर है, अगर उसका गाना पब्लिक को पसंद आता है तो पब्लिक उसको इतना अपलॉड करती है, उसको इतना प्यार देती है, वो सारा का सारा प्यार लौट के उस सिंगर तक पहुंचता है, उसको बहुत मोटिवेट करता है, एनकरेज करता है और उसको उससे भी ज्यादा खुशी देता है जो उसने तब फील करी थी व्हेन ही हैड कंपोज्ड दैट सॉन्ग. तो इस तरीके से बिल्कुल सेम ऐसे ही सॉन्ग रेन का भी होता है. रेन भी जब पैदा होती है तो प्योरली वाटर फॉर्म में होती है, कंडेंसेशन होता है, उसका इवेपोरेशन होता है, फिर प्रेसिपिटेशन होता है और वो कन्वर्ट हो जाती है रेन में. और जब वो पृथ्वी पर गिरती है तो इट परफॉर्म्स द नोबल टास्क ऑफ प्योरिफिकेशन एंड ब्यूटिफिकेशन ऑफ इट्स ओरिजिन, दैट इज द अर्थ. सो इन दिस वे वी कैन कंपेयर द म्यूजिक एंड सॉन्ग विद द rain itself. We can review the explanation of these lines with the help of following points. The seed under the crust of earth get sprouted having the drops of rain. वो seeds जो अर्थ के क्रस्ट के अंदर रहते हैं वो sprouted हो जाते हैं बारिश की बूंदों की वजह से. The rain which is born out of land gives back life to its earth. तो पृथ्वी जो है जहां से अर्थ पैदा हुई और रेन पैदा हुई है, वो रेन अपने सर्कल को पूरा करके दोबारा इसी अर्थ पे आती है और उसको एक नई जिंदगी देती है. द अर्थ इज प्योरिफाइड एंड ब्यूटिफाइड absorbing the raindrops. रेन अपने एग्जिस्टेंस को ऑपरेटिंग रख के इस अर्थ को प्योरीफाई करती है और उसको ब्यूटिफाई करती है. सिमिलरली म्यूजिक जो होता है वो भी एक दिल से निकलता है और गिविंग आउटलेट टू इट्स फीलिंग एंड इमोशंस. अपने फीलिंग्स को, अपने इमोशंस को एक्सप्रेस करते हुए ये किसी पोइट के हार्ट से, किसी म्यूजिशियन के हार्ट से निकलता है. After completing its journey, it returns to human heart, filling it with lots of pleasures. ये अपनी जर्नी को कंप्लीट करके आता है, ऑडियंस तक जाता है, ऑडियंस से ये कई गुना प्यार लेके वापस लौटता है और वापस आके उसी हार्ट को बहुत सारा इंजॉय कराता है, बहुत सारा प्लेजर देता है जिससे इसकी उत्पत्ति हुई थी. Now some 1 marks questions. What happens to the seeds with the effect of rain? So the seeds which were latent, unborn under the crust of the earth, they begin to sprout. वो sprout होने लगते हैं, blossom होने लगते हैं. How does the rain gives life to its origin? जब रेन पृथ्वी पर आती है तो इसकी सारे एटमीज को, सारे जो डस्ट लेयर्स होते हैं उनको दूर कर देती है और उसे एक नई लाइफ देती है. जो बीज होते हैं, जो अनबॉर्न होते हैं, वो स्प्राउट करने लगते हैं और इस तरीके से वो एक नए लाइफ को देती है अर्थ को. हाउ म्यूजिक इज कंपेयर्ड विद द रेन? म्यूजिक एंड रेन आर कंपेयर्ड बिकॉज बोथ ऑफ देम आर डेडिकेटेड टुवर्ड्स देयर ओरिजिन. दोनों ही अपने बर्थ प्लेस से निकलते हैं और अपनी जर्नी को कंप्लीट करते हैं, अपने साइकिल को कंप्लीट करते हैं. एंड व्हेनेवर दे रिटर्न टू देयर ओरिजिन, they continue to give multiplied of joy and pleasure to their source. Now some 2 marks questions. There are 2 voices in the rain. Who do they belong to?
So from the very starting, we see that there are two voices who are in conversation. The first one is the voice of the rain, and the second voice is of the poet who asked the question, "Who are you?" What does the phrase "strange to tell" means? Strange to tell means that something which we do not expect has happened. We know that rain is an inanimate phenomena and it is not supposed to answer. Still, when the poet asks the question, "Who are you?" the rain answers that I am the poem of the earth. So it is the meaning of this phrase. What is the basis of comparison between rain and music? Rain and music both are committed towards their origin. Both of them are originated from the heart of the earth or and the poet respectively. They have a long cycle to cover. They have their own journey which they take on, और उसको complete करने के बाद whenever they return to their origin, तो वो उसको कई गुना प्यार, सम्मान और बहुत सारा प्लेजर जो है वो रिटर्न करते हैं. हाउ इज द साइक्लिक मूवमेंट ऑफ द रेन ब्रॉट आउट इन द पोएम? तो जिस तरीके से हमने साइंस में पढ़ा था, वो साइक्लिक मूवमेंट जो है रेन का, वो इस पोएम में दिखाया गया है कि कैसे वाटर जो होता है वो पहले अर्थ में रहता है और ओशन में रहता है, उसके बाद उसका इवेपोरेशन होता है. इवेपोरेशन होने के बाद ड्रॉपलेट्स जो है ऊपर जाके कंडेंस हो जाती हैं एंड देन इट गेट्स कन्वर्टेड इनटू क्लाउड्स. और जब क्लाउड्स में प्रेसिपिटेशन होता है तो वो वही ड्रॉपलेट्स जो है हैवी होके जमीन पर आने लगती हैं एंड देन इट इज द शॉरिंग ऑफ rain. So this is the cyclic movement that has been brought out in the poem. So that was end with this poem, and I hope you have understood it very well and you will be able to answer all the questions related to it. And for more such useful videos, continue to watch my videos.